अजीत, आप देख रहे हैं बॉम्बार्डेड। तो आज मैं क्या करूँगा, आज मेरे पास है अनार, दिखाता हूँ आपको। इसको हम क्या करेंगे, कुछ यूनिक तरीके से चलाएंगे। इसको हम क्या करने वाले हैं, ये जो फैन है इसको हम ये 4 अनार को ये फैन के यहाँ ऐसे लगा देंगे खड़े में, और फिर चलाएंगे। फिर आप ही देख लो क्या होगा। चलिए फटाफट से अपन अनार को बांध लेते हैं फैन से। इसके लिए मैंने क्या करा, ये पहले ही इसमें होल कर लिया और तार डाल दिया है। तो इस तार को कंगड़ी से लगा देंगे, बता देता हूँ कैसे लगाना है। चलिए ये अनार बन चुके हैं। ये देख सकते हैं हमने इसमें अनार लगा लिए और इसको पत्थर से मजबूती से बांध दिया है। चलिए शुरू करते हैं, अब फटाफट से इसमें आग लगाते हैं और देखते हैं क्या होता है। ये देख सकते हैं इसका क्या हाल है, इसका ये पूरा ऐसे घूमा था। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। हेलो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। होप करता हूँ सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। और आपके दिमाग में भी ऐसे खुरापाती आइडिया हो तो मुझे कमेंट में बताना, मैं उनको ट्राई करूँगा। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। मिलता हूँ मैं आपसे इसकी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।